मग कसं वाटतंय? एकदम छान वाटतंय, दुर्मिळ वाटतंय, नवीन ठिकाणी आल्यासारखं वाटतंय. रस्ते कसे आहेत? आवाज जाणारच नाही. चालेल. शायद हवा की वजह से आवाज़ नहीं आ रहा होगा, बिकॉज आई एम नॉट यूजिंग एक्सटर्नल माइक फॉर दिस। बहुत ठंडी हवा चल रही है। इनफैक्ट यह गणपति का मंदिर है, हम लोग यहाँ से भी पहले आए थे। सो लेट्स सी, मैं शायद यहाँ पे रुकूंगा। यहाँ से व्यू देखो, सब कुछ ऑसम व्यू मिल रहा है यहाँ पे पूरे इसका। क्लियर पानी है। ये गणपति का मंदिर है सामने। कोई तो हाथ दिखाते आ रहा था मुझे। कोणाची? फोटो काढायला गेला मग राहिली बॅग? विप्रो नावाची बॅग त्याची नव्हती। आपण सगळे फोटो काढायला तिकडे। अरे त्याची हंकवाल्याची होती। चलो गणपति के मंदिर के इधर। हमारे दोस्तों में से दो लोगों का बैग रह गया, वापस लाने गए। फिर से शायद 30 किलोमीटर फिर से नीचे जाएंगे। अप्पा सब लोग आ गए क्या? हाँ
लगा नहीं, रुक रुक आया, रुक। स्प्रिंग नहीं है क्या उसको? है ना, इसका क्या थोड़ा स्ट्रेट है ना स्टैंड। हम्म।